इन लक्षणों को हल्के में ना लें, ये कोल्ड या फ्लू के संकेत हो सकते हैं। तो हेलो एवरीवन, वेलकम टू नर्सिंग शास्त्र। अगर आपको बार बार खांसी और थकान महसूस हो रही है, बार बार आपको खांसी या छींक आ रही है, तो ये कोल्ड या फ्लू के सिम्टम्स हो सकते हैं। तो इनको आप नज़रअंदाज ना करें, बहुत ध्यान देने की बात है ये। अगर आपको बार बार लगातार थकान महसूस हो रही है, बुखार या शरीर में दर्द है, कमजोरी है, आराम करें, ज़्यादा से ज़्यादा खूब पानी पिए, डॉक्टर की सलाह से मेडिकेशन लें और खूब हाइड्रेट रहें। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।